सबसे पहले ये आदमी एक सुपर स्टोर से आ स्पाइडरमैन ला आता है, फिर इसकी कांची से कट देता है और फिर इससा कंचता है और फिर ये आदमी इसका हथ मापनी वाला पिपे लगा देता है। देखते ही देखते ये गुब्बारा के तरह फूल जाता, इसका सर नहीं फूलता। इससे इस आदमी को गुस्सा आ जाता और ये इसे कंची से फर देता है। अब दूसरों को तो सब्सक्राइब कर देते हो। आज मैं मिन्नत करता हूं प्ले भाई प्लीज, भाई माने न्यू चैनल बनाया है, प्लीज इसको सब्सक्राइब कर दो प्लीज।